हेलो नमस्ते, आशा करती हूँ आप लोग अच्छी होंगे। मेरे पास वाइट गुलाब का पौधा नहीं था, मार्केट गई हूँ तो वाइट गुलाब का पौधा ले आई हूँ। वहाँ नर्सरी वाले का टेम्परेचर और मेरे टेम्परेचर को धरने के लिए मैं 1 हफ्ता में छोड़ दी। तब तक मिट्टी तैयार के रख दी। आज मैं उसको लगा रही हूँ, धीरे धीरे पॉलीथीन को फाड़ करके निकाल रही हूँ ताकि रूट डैमेज ना हो। जितना गुलाब में का मिट्टी में है उसी अनुसार गड्ढा खोद के लगा रही हूँ। महीने में 1 बार मैं मस्टर्ड केक का पानी घोल के रखी हूँ, उसको देती हूँ। और 15 दिन में गोबर का खाद 1 मुट्ठी पानी भिंगा करके देती हूँ और निकाई करती हूँ, धूप में रखती हूँ। और जब फूल खिलेगा आपको मैं अपडेट कराऊँगी। थैंक यू।